Hold on. हेलो हेलो Okay, so fine, let's we start today class. Just we are going to discuss about this some basic problem in the basic signal in the previous class. So again further move to another type of basic signal. So just consider that, suppose that impulse function, we have already find out the Z transform of the step input, and here we are going to find out the Z transform of the impulse function. Okay, so just impulse function can be represented, suppose that question one, if you consider find the Z transform Z transform of impulse function. Hello. Hello. Raj, आवाज जा रही है? Hello. Hello. So just find the Z transform of the impulse function. So how we can represent the impulse function? First of all, so just how we can represent the impulse function? Impulse function can be represented by xn equal to del n. Okay, so xn equal to del n. So just first consider here how we can represent the impulse function. Just like a step input, how we can represent the by the un. Similar to impulse function, we have to represent it by del n. Okay, so just how we can represent this one, xn equal to del n. Impulse function, that means xn equal to del n. xn equal to
Till then. Del n. So just we have to put this formula, this signal on the Z transform formula directly. Okay. As we know that, for find any Z transform of any signal. Xz represented by xz equal to summation of minus infinity to infinity xz equal to summation of minus infinity to infinity xn z to the power minus n. Okay, the summation of n equal to minus infinity to infinity infinity xn z to the power minus n xn z to the power minus n z to the power minus n. So xn here given that xn equal to xn equal to delta n. So if we know that the signal delta n is defined only at n equal to zero, so delta n equal to one at n equal to zero, and zero if n not equal to zero, that means सिर्फ जीरो को छोड़ करके यदि कोई भी दूसरा वैल्यू है n का, तो उसमें डेल्टा n सिग्नल का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो. ओके, तो यहाँ पे जस्ट हम लोग को क्या करना है, जस्ट वी हैव टू पुट द वैल्यू ऑफ xn, दैट इज नथिंग बट द डेल्टा n. सो जस्ट इन द नेक्स्ट स्टेप यू हैव टू राइट डाउन द xz इक्वल टू xz equal to summation of n equal to minus infinity to infinity xn के जगह कितना पुट करना है, डेल्टा n, दैट मींस डेल्टा n इंटू z टू द पावर माइनस n, डेल्टा n इंटू z टू द पावर माइनस n. तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा, यदि n इक्वल टू माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी, तो n का कोई भी वैल्यू यदि हम लोग पुट करते हैं तो डेल्टा n क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, एक्सेप्ट n इक्वल टू जीरो पे. n इक्वल टू जीरो पे डेल्टा n का वैल्यू कितना हो जाएगा, वन.
तो n इक्वल टू जीरो पे डेल्टा n इक्वल टू वन हो रहा है, इसको वन लिख सकते हम लोग, तो z टू दी पावर जीरो क्या हो जाएगा, ये भी वन हो जाएगा। सो z ट्रांसफॉर्म ऑफ सिग्नल इंपल्स सिग्नल इंपल्स फंक्शन दैट मीन्स डेल्टा n इक्वल टू वन। सो इफ यू कैन राइट डाउन हियर सिंस impulse function amplitude is equal to one equal to one at n equal to zero at n equal to zero n equal to zero and equal to zero and equal to zero zero at n not equal to zero at at n is not equal to zero equal to zero equal to zero। So इस सीरीज में यदि n equal to कुछ भी पुट करते हैं अदर देन जीरो दैट मीन्स टोटल वैल्यू कितना हो जाएगा जीरो। सो सिर्फ क्या बचेगा डेल्टा एन इक्वल टू एट एन इक्वल टू जीरो पे वन। सो जेड ट्रांसफॉर्म ऑफ इंपल्स फंक्शन इज नथिंग बट वन। ओके सो एक्स जेड इक्वल टू एक्स जेड इक्वल टू equal to one. Okay. If we consider another example, just like AJ, find the Z transform of Xn equal to find the Z transform of Xn equal to Z transform transform of xn equal to xn equal to 1 by 5 to the power n equal to 1 by 5 to the power n 1 by 5 1 by 5 to the power n 5 to the power n un minus 5
un minus 5. un minus 5. How we can solve this problem? Here, xn equal to 1 by 5 to the power n. इस प्रॉब्लम को हम लोग कैसे सॉल्व कर सकते हैं? इस प्रॉब्लम को हम लोग आइदर डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर सकते, दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, या तो डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर सकते हैं इसको, और ये हम लोग का वैल्यू हम लोग पहले भी फाइंड आउट कर चुके हैं, यूएन का स्टेप इनपुट का एंड ये यूएन माइनस फाइव का, इस पे भी हम लोग डायरेक्ट पुट कर सकते हैं जेड ट्रांसफॉर्म के फॉर्मूला पे, या तो इंडिविजुअल मल्टीप्लाई करके हम लोग डायरेक्ट यहाँ पे क्या है यूएन टाइम शिफ्ट है कितना से 5 से, या तो शिफ्टिंग प्रॉब्लम शिफ्टिंग प्रॉपर्टी लगा करके भी हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट वी ट्राई टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम बाय द टाइम शिफ्टिंग प्रॉपर्टी। ओके, सो व्हेन वी आर गोइंग टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम बाय टाइम शिफ्टिंग प्रॉपर्टी, सो जस्ट यू कंसंट्रेट हियर। So just we are using here time shifting property. Time shifting property. So just how we can solve this problem? Just directly we multiply 1 by 5 to the power n un minus un minus 5. So in the next step, xn equal to 1 by 5 to the power n un minus 1 by 5 लोग मल्टीप्लाई कर सकते हैं ना इसको डायरेक्ट, जो 1 by 5 to the power n है उसको हम लोग मल्टीप्लाई कर सकते हैं, इसको यदि हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं कितना आ जाएगा 1 by 5 to the power n
1/5 to the power n. Un. Un minus 1/5 to the power n un -5. Minus 1/5 un -5 हो जाएगा ही n-5. यहाँ पे इसमें हम लोग क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं, यहाँ पे डायरेक्ट हम लोग को इस फॉर्मूला का हम लोग तो ये वाला फाइंड आउट कर चुके हैं पहले, ये किस फॉर्म में है, ए टू दी पावर एन यू एन, इसका तो हम लोग को जेड ट्रांसफॉर्म लिखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, डायरेक्ट उसी फॉर्मूला पे हम लोग फाइंड आउट किए हैं, उसी का फॉर्मूला पुट कर देंगे। यहाँ पे क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं, ये जो स्टेप इनपुट है un-5, दैट मींस ये स्टेप इनपुट 5 से शिफ्ट किया हुआ है राइट साइड में, ओके राइट साइड में 5 से शिफ्ट किया हुआ है। ये यदि 5 से शिफ्ट किया हुआ है तो इसको हम लोग कैसे लिखते हैं, स्टेप इनपुट को डिफाइन कैसे करते हैं, ये चीज थोड़ा सा ध्यान में रखना है। और un-5 इक्वल टू कितना होगा, ये वैल्यू हम लोग को ध्यान में रखना है, ठीक है। इसका तो हम लोग ये ट्रांसफॉर्म डायरेक्ट लिख सकते हैं, इसका हम लोग थोड़ा शिफ्टिंग करना पड़ेगा इसको, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं नेक्स्ट स्टेप में, जस्ट यहाँ पे हम लोग जेड ट्रांसफॉर्म दैट मींस एक्स जेड, हेलो हेलो आवाज नहीं जा रही क्या, हेलो इसको हम लोग कितना लिख सकते हैं एक्स जेड इक्वल टू जेड ट्रांसफॉर्म ऑफ 1/5 to the power n un, ओके सो इसका हम लोग लिख सकते हैं जेड ट्रांसफॉर्म ऑफ 1/5 to the power n un, un. Minus get transform of get transform of
1 by 5 to the power n u n minus 1. 1 by 5. 1 by 5. One by five to the power n u n minus five. Okay. U n minus five. U n minus five. हेलो, आवाज जा रही है कि नहीं? रिस्पांस नहीं कर रहा है कोई? हेलो, हाँ सर, आ रहा सर, आवाज आ रही है ना? तो जस्ट हम लोग एक प्रॉब्लम में कोशिश करके उसके जेड ट्रांसफॉर्म फाइंड आउट करना चाह रहे हैं। यहाँ पे हम लोग दो कंपोनेंट देख रहे हैं, एक क्या है जेड ट्रांसफॉर्म ऑफ 1 बाय 5 टू द पावर 5 यूएन, एंड दूसरा टर्म क्या है जेड ट्रांसफॉर्म ऑफ 1 बाय 5 टू दी पावर एन यू एन माइनस फाइव। ओके, ये तो स्टैंडर्ड फॉर्म में आ जाएगा, ए टू दी पावर एन यू एन का। ए टू दी पावर एन यू एन का हम लोग कितना लिखे थे, जेड ट्रांसफॉर्म ड्राइव किए थे ना, ए टू दी पावर एन यू एन का जेड ट्रांसफॉर्म कितना होता है, इसको तो हम लोग ड्राइव किए थे जेड ट्रांसफॉर्म, उस पर हम लोग डायरेक्ट फॉर्मूला पुट कर सकते हैं। ए की जगह यहाँ पे कितना दिया हुआ, a टू दी पावर एन ए वन बाय फाइव टू दी पावर फाइव, सॉरी यहाँ पे क्या है n होगा ना, ये कितना होगा n होगा, इसका यहाँ पे कितना दिया हुआ है a टू द पावर n यू एन, तो इसका हम लोग डायरेक्ट लिख सकते हैं a के जगह कितना दिया हुआ 1 बाय 5, तीसरा हम लोग क्या लिखते हैं z ट्रांसफॉर्म z बाय z माइनस a। ओके, यहाँ पे जस्ट डायरेक्ट हम लोग पुट कर सकते हैं, वेल एक्स जेड इक्वल टू एक्स जेड एक्स जेड इक्वल टू, इसका जेड ट्रांसफॉर्म का डायरेक्ट यहाँ पे वैल्यू हम लोग पुट कर सकते हैं, जेड बाय जेड माइनस ए, ए के जगह कितना है 1 बाय 5, जस्ट यहाँ पे पुट कर दे रहे हैं हम इसका जेड ट्रांसफॉर्म, जेड बाय जेड माइनस 1 बाय 5, 1 बाय अब यहाँ पे हम लोग को थोड़ा सा कंसेंट्रेट करना है, किसका z ट्रांसफॉर्म ऑफ 1 बाय 5 टू द पावर n यू एन माइनस 1। यहाँ पे ऑब्जर्व करें हम लोग क्या टाइम शिफ्टिंग है, यू एन कितना से शिफ्ट किया हुआ 5 से, यू एन माइनस 5 दैट मीन्स ये 5 से शिफ्ट किया हुआ है यू एन। तो यू एन हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं, यू एन डिफाइन करते हैं एट एन इक्वल टू जीरो से लेके इन्फिनिटी तक पॉजिटिव साइड। ओके, एन इक्वल टू जीरो से लेके इन्फिनिटी तक, यू एन माइनस फाइव कितना होगा, यू एन माइनस फाइव कितना होगा, यू एन माइनस फाइव होगा राइट साइड तुम्हारा कितना होगा, फाइव से स्टार्ट होगा, जीरो वन टू थ्री फोर तक कुछ नहीं होगा वैल्यू, जीरो स्टार्ट कितना से होगा एम्पलीट्यूड इसका वन एट एन इक्वल टू फाइव से। ठीक है, तब एन इक्वल टू फाइव से ये शिफ्ट किया हुआ, इसको हम लोग यदि टाइम शिफ्टिंग प्रॉपर्टी लगा रहे हैं तो हम लोग यहाँ क्या कर रहे हैं, ए टू द पावर एन का तो हम लोग कुछ नहीं कर रहे हैं, ठीक है, ए टू द पावर एन का हम लोग कुछ नहीं कर रहे हैं,
हम लोग सिर्फ कर इस फॉर्म में लिखना चाह रहे हैं यू एन माइनस फाइव, इसको इस फॉर्म में हम लिखने का कोशिश करें। ये भी यदि रहे मेरा वन बाय फाइव टू द पावर एन माइनस फाइव, तो डायरेक्ट हम फॉर्मूला यूज कर सकते हैं टाइम शिफ्टिंग का, ठीक है। इसको इस फॉर्म में करने का जरूरत है हम लोग को, इसको वन बाय फाइव टू द पावर एन को हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं, वन बाय फाइव टू द पावर फाइव इंटू वन बाय फाइव टू द पावर एन माइनस फाइव, सेम चीज रह जाएगा ना, वही चीज यहाँ पे इसको हम लोग लिखने का कोशिश कर रहे हैं। देखो इसको सीम ट्रांसफॉर्म स्टैंडर्ड जो फॉर्मूला है उस पर लाने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको वन बाय फाइव टू द पावर फाइव, वन बाय फाइव टू द पावर फाइव फाइव इंटू वन बाय फाइव टू द पावर एन माइनस फाइव कर दे सकते, सेम चीज रहेगा, इंटू वन बाय फाइव, वन बाय फाइव, वन बाय फाइव टू द पावर एन माइनस फाइव लिख सकते हैं ना, टू दी पर पावर एन माइनस फाइव। देखो सेम चीज है, यदि ये दोनों को मल्टीप्लाई करें तो कितना आएगा, वन बाय फाइव टू दी पावर एन, सेम चीज है, इसी चीज को यहां पे लिख दिए। और नेक्स्ट क्या बच गया हम लोग का, इधर यू एन माइनस फाइव, इसको लिख दे रहे हैं यू यू एन माइनस फाइव, एन माइनस फाइव, ओके। अब इसका जेड ट्रांसफॉर्म निकाल लेते, अब तो ये टाइम शिफ्टिंग हो गया इसका, फाइव पे हम लोग शिफ्ट कर, अब इसको फॉर्मूला पे लिख सकते हैं ए टू द पावर एन यू एन के फॉर्मूला पे, ए टू द पावर एन यू एन के फॉर्मूला पे, ये शिफ्ट कितना से है, फाइव से है, तो इसका टाइम शिफ्टिंग प्रॉपर्टी यदि लगाते हैं इसका जेड ट्रांसफॉर्म हम लोग लिख सकते हैं, जेड ट्रांसफॉर्म इसका हम लोग लिख सकते हैं, ये वन बाय फाइव टू द पावर फाइव ये कॉन्स्टेंट टर्म है, इसका जेड ट्रांसफॉर्म हम लोग के लिए इसको बाहर निकाल सकते हैं ब्रैकेट से, ठीक है। तो इसका नेक्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, इसको कॉन्स्टेंट टर्म को बाहर निकाल लेंगे, ठीक है, कॉन्स्टेंट टर्म को बाहर निकाल लेंगे। एक्स जेड इक्वल टू कितना लिख सकते हैं, एक्स जेड इक्वल टू एक्स जेड इक्वल टू जेड बाय जेड माइनस वन बाय फाइव, जेड बाय जेड माइनस वन बाय फाइव, वन बाय फाइव माइनस ये वन बाय फाइव टू द पावर फाइव कॉन्स्टेंट है, उसको हम लोग बाहर निकाल दे रहे हैं ये ट्रांसफॉर्म से पहले, इसको कितना लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट टू टू द पावर फाइव, वन बाय फाइव को जीरो पॉइंट टू, जीरो पॉइंट टू टू द पावर फाइव, टू द पावर फाइव, अब इसका यदि हम लोग टाइम शिफ्टिंग प्रॉपर्टी लगाते हैं तो कितना हो जाएगा, जेड टू द पावर माइनस फाइव, ये फाइव से शिफ्ट कर रहा है ना, तो जितना शिफ्ट कर रहा है उसका हम लोग जेड टू द पावर ऐसे के से शिफ्ट कर रहा है, तो जेड टू द पावर माइनस के इंटू यूएन का जो जेड ट्रांसफॉर्म होगा उसको लिख देंगे, ठीक है। यूएन का जो जेड ट्रांसफॉर्म होगा वो कितना होता है,
जेड टू द पावर कितना आ जाएगा, जेड टू द पावर माइनस फाइव, जेड टू द पावर माइनस फाइव इंटू जेड बाय जेड माइनस ए, तो जेड बाय जेड माइनस ए इंटू जेड बाय जेड माइनस ए, तो ये कितना हो जाएगा, जेड माइनस फाइव प्लस वन, दैट मीन्स जेड टू द पावर माइनस फोर, और कितना बच जाएगा, जेड माइनस ए, तो जेड माइनस ए के जगह कितना हो, वन बाय फाइव, ये कितना आ जाएगा, वन बाय फाइव। इसको जस्ट हम लोग लिख सकते हैं जेड टू द पावर माइनस फोर, जेड टू द पावर माइनस फोर। एलसीएम भी एक साथ यदि ले लेते हैं हम लोग तो डायरेक्ट लिख सकते हैं, नीचे वाला सेम रहेगा, नीचे वाला यदि सेम रहेगा जेड माइनस फोर, इसका यदि हम लोग निकाल सकते हैं तो कितना होगा, यदि हम लोग डायरेक्ट लिखना चाहें जेड टू द पावर माइनस फोर, जेड टू द पावर